Hello friends, Assalamu alaikum. First of all, welcome to our YouTube channel पा ग्लोबल टीवी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अंगड़ाई लेना या आंखों से आंसू जारी होना या जिस्म पर रोंगटे खड़े होने के पीछे क्या राज है? अगर आपको दोस्तों ये राज मालूम हो तो आप सुभान अल्लाह ज़रूर कहेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पा ग्लोबल टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहें। दोस्तों, इंसानी जिस्म को कुदरत ने इस कदर पेच अंदाज से डिज़ाइन किया है कि साइंसदान भी इसके बहुत अफाल समझने से कासर हैं। जैसे जैसे रिसर्च आगे बढ़ रही है, जिस्म के हर फाल का एक नया मकसद सामने आ रहा है। मेडिकल साइंस जैसे जैसे तरक्की कर रही है, इंसानी जिस्म की एक एक हरकत की वजाहत करती जा रही है जो कि मंदरजा ज़ैर हैं। अफ़आल इंसानी जिस्म के दफ़ाई निज़ाम का हिस्सा हैं जिनका मकसद जिस्म को पहुंचने वाले इंतहाई बड़े नुकसान के खिलाफ मुदाफ़त करना है। सबसे पहले हम बात करते हैं छींक आना। छींक जो है नाक सांस की आमदोरफ्त का बुनियादी ज़रिया है और आपको छींक उस वक़्त आती है जब नाक में हवा के गुजरगाह किसी चीज़ से एलर्जी का शिकार हो या इसमें कचरा वगैरह भर जाए। दरहकीकत ये इस कचरे को बाहर निकालने और हवा की गुजरगाह को साफ रखने के लिए इंसानी जिस्म को खुदकार ज़रिया है। दूसरे नंबर दोस्तों, अंगड़ाई लेना। अमूमन अंगड़ाई लेने के अमल को बुरा समझा जाता है, लेकिन सुबह उठते ही अक्सर अफराद अंगड़ाई लेते हैं। ऐसे करने से तवील वक़्त तक लेटे रहने की सब सुस्त पड़ जाने वाले निज़ाम खून को उठने के बाद बहाल करना होता है और इससे जिस्म के मसल्स काम के लिए तैयार हो जाते हैं। तीसरे नंबर पर दोस्तों बात करते हैं हम जमाई लेने की। जमाई को आमतौर पर सुस्ती की निशानी तस्वर किया जाता है और इसके बारे में मुतअद्दिद ख्यालात मौजूद हैं, लेकिन तिब्बी तौर पर इसका बुनियादी मकसद दिमाग को बहुत ज़्यादा गर्म होने से बचाना है। चौथे नंबर पर दोस्तों रोंगटे खड़े होना। हम समझते हैं कि हमारे जिस्म के रोंगटे खौफ की हालत में खड़े होते हैं, लेकिन हकीकत में दोस्तों ऐसा नहीं है। जब मौसम ठंडा होता है तो जिस्म रोंगटे खड़े करके जिस्म से हरारत के अखराज की शरह को कम करता है और इस तरह सर्द मौसम में गर्म रहना आसान हो जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो पा ग्लोबल टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह की मालूमात वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहें। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।